फ्रेंड, आज मेरे हस्बैंड मेरे लिए एक और ड्रेस ऑर्डर किए हैं, तो मैं इसे अनबॉक्सिंग करके देखती हूँ कैसा रिसीव हुआ है। बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ कैसा आया होगा, तो आप सबको मैं दिखाती हूँ। आई होप बहुत अच्छा आया है। तो इस तरह से मैं देखती हूँ। तो देखिए इसमें 4 ड्रेस है। ये फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ। तो मैं सबसे पहले आप सबको दिखाती हूँ। ये वाला कलर सभी में ब्लैक कलर कॉमन बात है, और ब्लैक कलर मुझे कुछ ज़्यादा पसंद, बहुत ज़्यादा पसंद है। तो मैं इन सब के साथ ब्लैक लेगिंग्स पहनूंगी। तो देखिए ये डेली यूज़ के लिए, घर पहनने के लिए मेरे को साड़ी पहनना ठीक से आता नहीं मेरे लिए, इसलिए ना मेरे हस्बैंड मेरे लिए ये ऑर्डर किए हैं ताकि मैं ज़्यादा टाइम ना लगाऊँ तैयार होने में, साड़ी पहनने में। काम चल नहीं सकता है, मेरे को काम करने में बहुत लेट हो जाता था क्योंकि मेरे को साड़ी पहनने में ही 1 घंटा लगता है। इसीलिए मैंने ये सब घर में पहनूंगी करके ये ऑर्डर किया है। देखो तो कुछ इस तरह से है, मस्तीन है, अभी इस तरह से दिख रहा है आप सबको, अच्छे से दिख रहा होगा, ठीक है। तो ये हमारा हो गया फर्स्ट। अब मैं सेकंड को आप सबको दिखाती हूँ कैसा है। तो ये भी हल्का हल्का चेंज है कलर, बाकी प्रिंट भी चेंज है। देखो इसका प्रिंट कुछ इस तरह से है। जॉर्जेट कपड़े में आएगा ये कुछ इस तरह से। ठीक है, पीछे दिखाती हूँ तो पीछे तरफ प्लेन है, इसका भी पीछे, उसका वो वाला सबका पीछे ऐसी अच्छा ब्लैक प्लेन में आएगा, और सामने कुछ इस तरह से दिया। मेरे को बहुत ज़्यादा पसंद आया, ये डेली यूज़ के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। बहुत मेरे को इतना अच्छा आएगा तो उम्मीद नहीं था। और ये मेरे को कितना रुपया है, 1 पीस 200 का है, और 100 रुपये डिलीवरी चार्ज। 700 का, 700 नहीं 500 का ही आया है, 500 का 400 रुपये डिलीवरी चार्ज। इसका भी पीछे ब्लैक है, तो मैं इसे ब्लैक दुपट्टे या फिर दुपट्टे तो कोई भी कलर चल जाएगा, क्योंकि मैं इसे ब्लैक दुपट्टे नहीं, ब्लैक लेगिंग्स और दुपट्टे कोई भी कलर का यूज़ कर सकती हूँ। ऐसे भी वेयर कर सकते हो आप, अच्छे ही लगेगा। तो इस तरह से है। और ये वाला कलर मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आ रहा है, बहुत ज़्यादा। इन सभी में मेरे को फर्स्ट वाला कलर अच्छा लगा और ये वाला कलर अच्छा लग रहा है, और इसकी प्रिंट भी बहुत अच्छी लग रही है। देखो इसकी प्रिंट कितनी अच्छी लग रही है ना। ये देखो, तो आप सबको कैसा लगा फ्रेंड जरूर बताइए। प्लीज़ मुझे लाइक सब्सक्राइब कमेंट जरूर करिए और मुझे सपोर्ट करिए। ये देखो इस तरह से। बाय फ्रेंड।